नमस्कार दोस्तों, राहुल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज बात करने वाले हैं इस वीडियो में टाइपिंग टेस्ट के बारे में। आपको पता है कि बहुत सारे बच्चे, बहुत स्टूडेंट, चाहे वो सीआरपीएफ हो, असम राइफल हो, कोई भी भर्ती हो, टाइपिंग में ज़्यादा बच्चे क्या होते हैं कि टाइपिंग टेस्ट से बाहर हो जाते हैं। आखिर इसका कारण क्या होता है आपको बता दें। अभी आप देख रहे हैं असम राइफल की भर्ती चल रही है। असम राइफल की भर्ती जो चल रही है, इसमें टाइपिंग टेस्ट में बहुत सारे बच्चे बाहर हो रहे हैं। लगभग 100 का बैच में 2 3 4 5 ऐसे करके पास हो रहे हैं। तो आखिर क्या कारण होता है इनका फेल होने का। उनकी स्पीड होने के बाद भी वो फेल हो जाते हैं। आपको पता होगा कि अगर आपने दिया होगा टाइपिंग टेस्ट तो आपको पता होगा आपकी स्पीड होने के बाद भी फेल हो जाते हैं। क्यों? इसका क्या कारण है मैं बताऊंगा इस वीडियो में। कि घर से आप लोग स्पीड बना के जाते हैं 40 45, या फिर उससे ज़्यादा भी स्पीड बना के जाते हैं, लेकिन फिर भी वहाँ पे आपकी एक्यूरेसी और स्पीड नहीं निकल पाती है और आप फेल हो जाते हैं। 35 की स्पीड नहीं निकल पाती है। तो मैं एक आपको ट्रिक बताऊंगा, जिसके माध्यम से अगर उस ट्रिक को आप अपनाएंगे तो आप भी टाइपिंग टेस्ट में क्लियर कर पाएंगे। किसी भी टाइपिंग टेस्ट को आप क्लियर कर पाएंगे। इसलिए कि मेरा अनुभव रहा है, मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया है और मैं 3 बार टाइपिंग टेस्ट दे चुका हूँ। आपको बता दें कि सबसे टफ जो होता है सीआरपीएफ टाइपिंग कराता है। यानी कि सीआरपीएफ में जो टाइपिंग टेस्ट कराया जाता है वो सबसे हार्ड होता है। मैं असम राइफल के बारे में बात करूँगा। क्योंकि कहीं कहीं पेज मिलता है कराने के लिए, कहीं कहीं स्क्रीन पे होता है। तो मैं इसमें अभी जो भर्ती चल रही है असम राइफल की, इसमें स्क्रीन पे जो पैराग्राफ होता है वो शो कर रहा है। तो जो पैराग्राफ शो कर रहा है, तो अगर पैराग्राफ शो करता है तो वो और आसान हो जाता है जो अलग से पेज मिलता है उसकी अपेक्षा। तो मैं बता दूं आपको कि सबसे पहले आप तो टाइपिंग टेस्ट देने से पहले अपने माइंड को कंसंट्रेट करिएगा। देखिए, स्पीड सबकी होती है और जो एक्यूरेसी होती है वो सब लोग घर से करके जाते हैं, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, मेरे साथ भी हुआ है ऐसा। तो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले अपने दिमाग को वहाँ पे कंसंट्रेट करना है। यही छोटी छोटी बातें आप लोग भूल जाते हैं, गलती कर देते हैं। सबसे पहले आप वहाँ पे सिस्टम पे बैठिए, तो अपने आप को कंसंट्रेट करिए। कंसंट्रेट करने के बाद आप कीबोर्ड को चेक कर लीजिए, कीबोर्ड आपका सही है कि नहीं। इसलिए कि अगर शुरू में आप कीबोर्ड को चेक नहीं करेंगे और इसका टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट कर देंगे, हो सकता है कोई की उसमें ख़राब हो, उसकी वजह से आपका जो है, जो लिखना है वो गलत होना शुरू हो जाए। तो सबसे पहले आप अपने माइंड को कंसंट्रेट करिए। इसके बाद आप के पास वो लोग समय देते हैं, आप 4 5 मिनट तक उसको कीबोर्ड के सारे बटन को आप प्रेस करके और चेक कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा नंबर, आप जब टाइपिंग करें तो शुरू के 2 मिनट, यानी कि आप जब स्टार्ट करें तो आपको घबराना नहीं है। इसलिए कि क्या होता है कि उसमें जो टाइपिंग टेस्ट हाल होता है, उसमें जब एक बैच बनाया जाता है और सारे बच्चों को लाइन से बैठा करके प्रत्येक एक एक सिस्टम पे और टाइपिंग टेस्ट कराया जाता है, तो उसमें बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि जब टाइपिंग टेस्ट देना शुरू करते हैं तो वो घबरा जाते हैं। स्पीड उनकी होती है लेकिन फिर भी फेल हो जाते हैं। उसमें क्या होता है कि सब लोग टाइपिंग अपना शुरू करते हैं और कीबोर्ड का आवाज़ ज़्यादा आने लगता है। इससे घबराहट हो जाती है और बच्चे टाइपिंग करते हुए भी फेल हो जाते हैं। तो आपको वहाँ पे एकदम एकदम अपने दिमाग को कंसंट्रेट करना है और शुरू के 2 मिनट आप टाइपिंग टेस्ट एकदम रिलैक्स होके करेंगे। आपको ये लगेगा कि आप सीख रहे हैं, ऐसे शुरू में करेंगे। 2 मिनट तक अगर आप कंट्रोल कर लिए अपनी उंगली पे, इसके बाद अगर आप घर पे स्पीड अपना बनाए हैं, अपना प्रैक्टिस किए हैं, तो 100% मेरा दावा है कि आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर देंगे एकदम। 2 मिनट, बस शुरू के 2 मिनट आप कंट्रोल कर लीजिए अपनी उंगली को और कीबोर्ड को। इसके बाद 2 मिनट के बाद ऑटोमेटिक आपकी उंगली चलने लगेगी और आपका जो है इंक्रीजिंग शुरू हो जाएगा, यानी कि आपकी जो स्पीड है वो बढ़ने लगेगी। तो यही मेन पॉइंट आपको बताए थे और मेरे साथ ऐसा हुआ है, मैंने अनुभव किया है, इसलिए आपको मैं बता रहा हूँ। तो यही था टाइपिंग टेस्ट का मेन। और भी कोई डाउट हो तो बताइएगा। मेरे पास भी कुछ ऐसे है, लेकिन मैं आपके पास लाइव आने वाला हूँ इसलिए कि आप लोगों ने मेरा हेल्प किया, सब्सक्राइबर पूरा किया, और मैं आपको फ्रंट पे आके और बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे टाइपिंग टेस्ट क्लियर करते हैं। इसलिए कि मेरा अनुभव है, मैंने दिया है। और
बहुत सारे यूट्यूबर ऐसे बताते हैं, लेकिन मैं खुद का अनुभव, मेरे पास अनुभव है, मैंने दिया है टाइपिंग टेस्ट। और अगर नहीं विश्वास है तो मेरे ही चैनल पे एक वीडियो मैंने अपलोड किया था, उसमें 72 वर्ड पर मिनट मेरी स्पीड रही है, 72 वर्ड पर मिनट मेरी स्पीड रही है, और 97% एक्यूरेसी के साथ आप लोग देख सकते हैं। तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, कोई भी अपडेट आएगी मैं अपने चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड कराऊंगा, पहुंचाऊंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।